तो सबसे पहले गाइस इस इंस्टाग्राम की वीडियो को देखो, उसके बाद इस वीडियो का फनी कमेंट पढ़ेंगे। ना के हुआ टल बड़ुए, ना के रहना पड़ेगा मेरे आगे। तो चलिए शुरू करते हैं। लोरेस बिश्नोई का फैन, क्या बात कर रहे हैं? रंगदार, पोलियो का शिकार, पूरा अंडरवर्ल्ड में डर का माहौल है। ये भगवान क्या जुल्म है। एक फिल्म बना रहा हूँ, उसमें लाश बनेगा। बस करो चाचा, पिस्टल की वजह से कमर लचक जाएगी।